और ये घाव भी 2 साल से है यही। चश्मा उतार सकते हैं? हाँ हाँ उतार सकते हैं। हाँ। ये घाव 2 साल से है। अच्छा। आ ये जो ऑपरेशन हो घावे डायबिटीज से हो गए घाव, तो ऑपरेशन होले तो 5 साल हमरा डायबिटीज होने हो गए। अच्छा। ये घाव होने 2 साल है। अच्छा। हाँ। तो अभी जो है इसको कॉफी को पीने के बाद क्या लग रहा है आपको? अब तो देखे चीज के सर ये सब एकदम भरले रहे हरदम चलते रहे रात दिन, तो ये आराम तो जरूर है कुछ। अच्छा। और आपको सांस वगैरह लेने में भी कोई दिक्कत थी? हाँ दिक्कत तो बहुत, सांस लेने में तो एकदम बंद 4-5 साल से, 5-4 साल से। अच्छा। तो सांस तो दुइयो खुल गए। तो अभी ठीक है सांस लेना? हाँ सांस लेना ठीक है। कहीं कोई दिक्कत आपको? कुछ नहीं। शरीर में कमजोरी वगैरह? हाँ कमजोरी तो बहुत हो गई। बहुत हो गई है। अभी ठीक है? हाँ कुछ फर्क है? हाँ फर्क है, बेमरबा फिर भी चम गिरने के लिए तो एकरा लिए कमजोरियाँ तनी ज्यादा हो गई। अच्छा। हाँ ठीक है।